बनी जी, हमारे पास बाइक है। आप देख सकते हैं इसमें किस तरीके की आवाज़ आ रही है। चों चों आवाज़ करती है। ये आवाज़ हमें बहुत ही ख़राब लगती है। इस बाइक में चलाने में बहुत ही तकलीफ़ होती है, इसलिए हम आपको दिखाएंगे इसमें कौन सी आवाज़ है। 21 वोल्ट को ओपन कर लेंगे जल्दी से। ओपन करने के बाद में फिर हम इसको बाहर की ओर ढकेलेंगे। इस तरीके से हम इसको बाहर की ओर निकाल देंगे और ये हम पेच का सला से नहीं निकालेंगे ताकि किसी प्रकार की दिक्कत भी ना हो। और ये आप एक्सल देख सकते हैं, हमारा काफ़ी इसमें कचरा लगा हुआ है। ये आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा मात्रा में इसमें कचरा लगा हुआ है, इसीलिए हो सकता है ये आवाज़ इसमें से आ रही है। अब हम इसमें ऑयल थोड़ा लगा देंगे। ऑयल लगाने के बाद में फिर हम इसको इसमें डालेंगे। डालने के बाद में फिर देखेंगे कि हमारी बाइक से आवाज़ तो नहीं आ रही है। इसको हम लगा लें। लगाने के बाद में